भारत में ऐसे कई मंदिर पाए जाते हैं जिनके पीछे कई पुरानी कथाएं और रोचक तथ्य छिपे होते हैं। ऐसा ही एक मंदिर है जटोली शिव मंदिर। हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले में स्थित यह मंदिर भारत का ही नहीं बल्कि पूरे एशिया का सबसे ऊंचा मंदिर है। इसकी ऊंचाई लगभग 111 फुट है। 2013 में इसे दर्शनार्थ खोला गया था। यहाँ दूर दूर से भक्त भगवान शिव के दर्शन के लिए आते हैं। यहाँ महाशिवरात्रि के दिन अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए भारी संख्या में शिव भक्त उमड़ते हैं। वास्तुकला की दृष्टि से भी यह एक अद्भुत मंदिर है। जटोली शिव मंदिर में एक हैरान कर देने वाली विशेषता यह है कि इसके पत्थरों को थपथपाने से डमरू की आवाज आती है। यह मंदिर दक्षिण द्रविड़ शैली में बना हुआ है। इसे बनाने में पूरे 39 वर्ष का समय लगा था। मंदिर के ऊपरी छोर पर 11 फुट ऊंचा एक विशाल सोने का कलश भी स्थापित है जो इसकी सुंदरता को और भी बढ़ा देता है। जटोली मंदिर के पीछे मान्यता है कि पौराणिक समय में भगवान शिव यहाँ आए थे और कुछ समय के लिए यहाँ रहे थे। बाद में सिद्ध बाबा श्री कृष्णानंद परमहंस ने यहाँ आकर तपस्या की और उनके मार्गदर्शन दिशा निर्देश पर ही मंदिर का निर्माण हुआ। मंदिर के कोने में स्वामी कृष्णानंद की गुफा भी है।